बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नमरूद को अल्लाह ताला ने सल्तनत दी। वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम से बहस करने लगा और खुदाई का दावा करने लगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरा परवरदिगार तो वो है कि जो लोगों को जिलाता और मारता है। तो वो भी शौखी में आकर कहने लगा, मैं भी तो जलाता और मारता हूँ, तुम्हारे खुदा में ऐसा कौन सा कमाल है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, अच्छा, खुदा तो आफताब को पूरब से निकालता है, भला तुम उसको पश्चिम से निकाल कर दिखा दो। इस पर वो काफिर हक्का बक्का होकर रह गया, मगर ईमान ना लाना था और ना लाया। खुदा जालिमों को मंजिल मकसूद तक नहीं पहुंचाया करता। नमरूद मरदूद की आखिरी दरख्वास्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से ये थी कि अगर तुम्हारा कोई और खुदा है तो उससे कहो कि अपना लश्कर भेजे और मेरा उसका साथ मुकाबला हो। खुदा ने उसके गुरूर को तोड़ने के लिए मच्छरों का लश्कर भेजा कि जिसने उसे और उसके लश्कर को वासिले जहन्नम किया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खुदा ताला से दरख्वास्त की कि ऐ मेरे परवरदिगार, तू मुझे भी दिखा दे कि तू मुर्दे को क्यों कर जिंदा करता है। खुदा ने फरमाया कि क्या तुम्हें इसका यकीन नहीं है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, क्यों नहीं, यकीन तो है, मगर आँख से देखना इसलिए चाहता हूँ कि मेरे दिल को पूरा इत्मीनान हो जाए। फरमाया, अच्छा, अगर ये चाहते हो तो 4 परिंदे ले लो और उनको अपने पास मंगवा लो और टुकड़े टुकड़े कर डालो। फिर हर पहाड़ पर उनका एक एक टुकड़ा रख दो। इसके बाद उनको बुलाओ, फिर देखो तो क्यों कर वो सब के सब तुम्हारे पास दौड़ते हुए आते हैं। तो समझ लो कि खुदा बेशक गालिब और हिकमत वाला है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यह दरख्वास्त इस वजह से की थी कि हज़रत इस्राईल अलैहिस्सलाम ने उनसे वादा किया था कि खुदा आपको अपनी दोस्ती के मर्तबे पर फाइज करेगा और उसकी पहचान ये है कि वो आपकी खातर मुर्दा जिलाएगा। इस इश्तियाक में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने शदीद इंतज़ार के बाद मौका पाकर ये दरख्वास्त की जो पूरी होकर रही। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यह दरख्वास्त इस वक्त की थी जब खुदा ने आप अलैहिस्सलाम को आसमान और ज़मीन की सैर कराई तो आपने दरिया के किनारे एक मुर्दे को देखा जिसका आधा बदन पानी में और आधा खुश्की में था, और पानी के हिस्से को दरिया के जानवर खाते और ऊपर के हिस्से को खुश्की के जानवर खाते जाते थे और फिर बाहम लड़ते और एक दूसरे को भी खाते जाते थे। ये देख हज़रत इब्राहीम को तज्जुब हुआ और ये दुआ की। एक रवायत में है कि वो चारों परिंदे गिद्ध, बतख, मोर, मुर्ग थे और आपने सबके टुकड़े करके सबको मिला दिया। इसके बाद सबको कूट पीस कर मैदा किया और सबको एक हो गए और इसके बाद 10 हिस्से करके पहाड़ों पर रख दिया और चारों की चोंचें अपने पास रखी। इसके बाद चारों को पुकारा तो एक एक रेज़ा अपनी जगह से उड़कर चोंच से जा मिला और असली सूरत पर आ गया। और हज़रत इब्राहीम कस्तन एक की चोंच दूसरे के बदन में मिलाते थे, मगर वो इससे हटकर अपनी चोंच ही की तरफ रुख करता था। सुभान अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद